मैं आजकल गाइस इंस्टाग्राम पे देख रहा हूँ बहुत सारे बंदे अपना वीडियो एडिटिंग के स्किल को दिखा रहे हैं। उसमें मतलब दिखा रहे हैं कि देखो ये अगर म्यूजिक चाहिए किसी को तो मेरे को मैसेज करो, किसी को अगर मेम चाहिए तो मेरे को मैसेज करो, तुम्हारे मेल बॉक्स में आ जाएगा जो मैसेज बॉक्स होता है। तो देखो बंदे लोग मैसेज करते हैं लेकिन उनको घंटा कुछ नहीं आता है। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक नया यूट्यूब चैनल खोलूँ और उसमें ए टू जेड जो होता है मेम ए टू जेड चीज़ उसमें मैं अपलोड करूँ। जिस बंदे को अगर इंटरेस्ट हो तो मैं यहाँ पे यूट्यूब चैनल का लिंक दे रहा हूँ और उसको सब्सक्राइब कर लेना। मैं ए टू जेड चीज़ बैकग्राउंड म्यूजिक सब चीज़ मैं वहाँ पर उपलब्ध करवा दूँगा।